हम तुलसी का काढ़ा बनाएंगे। उसमें हम यूज़ कर रहे हैं अदरक, तुलसी, नमक, हल्दी और शहद। हम इसको मिक्सी में पीस लेंगे। हम इसको मिक्सी में पीस के तैयार कर लेते हैं। ये हमारा पीस लिया है हमने। अब ये थोड़ा सा मोटा मोटा पीसा है। हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और हम अच्छे से बारीक पीस लेंगे। पीसने के बाद हम इसको इस तपेली में छान लेंगे। छानने के बाद हमको गैस स्टोव पे रखेंगे और हमें इसे 2 मिनट तक पकने देना है। ये हमारा पक जाएगा। इसमें हम फिर शहद डालेंगे। ये तुलसी का काढ़ा, ये हमने इसमें शहद डाला है। अब हम इसको धीमी आंच में पकने देंगे और इसको चलाते रहेंगे। हमें इसे जब तक चलाना है जब तक कि ये आधा ना हो जाए। हम इसे 4 या 5 दिन तक रख सकते हैं और धीमे धीमे रात के टाइम में बच्चों को या बड़ों को, जिसको भी सर्दी खांसी है, हम इसे दे सकते हैं। ये हमारा लगभग पकने लगा है। ये हमारा लगभग पक के तैयार हो चुका है। अब हम इसको एक किसी बर्तन में छोटे बर्तन में निकाल लिया। ये काढ़ा बहुत ही फायदेमंद होता है और इस काढ़े को लेने के बाद हमें पानी या कोई भी ठंडी चीज़ नहीं खानी चाहिए। धन्यवाद।